लो जी अज करने गड्डी डायगनोज है मर्सिडीज आई है मेरे को जी स्टार्ट नहीं होंगी ठीक है 2006 CLK 500 V8 आओ इनू चेक करिए की प्रॉब्लम है ठीक है। देखो पहले इनू स्टार्ट करने की कोशिश करने देखने स्टार्ट होंगे कि नहीं आ जाओ। ए देखो प्रॉब्लम की है की फाब ए लाया स्टार्ट करो कुछ भी नहीं होता ठीक है स्टार्ट नहीं होती। मैं स्कैनर ला के भी चेक कर लिया कोई ऐसा कोड नहीं है कि कभी कोई ऐसा सेंसर खराब है क्रैंक शाफ्ट सेंसर या समथिंग के स्टार्ट ना हो। अब इन्हें की मसला है ना और मैं बैटरी भी दी टेस्ट कर ली है। देखो बैटरी ऑलमोस्ट 12 वोल्ट है दैट्स फाइन इधर स्टार्ट हो जाएगी तो मतलब बैटरी इशू नहीं है। मोस्ट लाइकली कोई इशू चल रहा है स्टार्टर के नाल ठीक है। अब इन्हें चेक करने की है ना हमें ऑलरेडी खोले हुए है बाय द वे ऑल डेटा ठीक है। इससे तुम जाके गड्डी की सारी इन्फॉर्मेशन कट सकते हो तो स्टार्टिंग सिस्टम ठीक है। ओके दी वायरिंग डायग्राम है स्टार्टिंग सिस्टम ठीक है। तो स्टार्टर रिले और है फ्यूज लग गया स्टार्टर रिले का ठीक है। और है स्टार्टर है स्टार्टर है राइट तो स्टार्टर के उत्ते एक ब्लैक दो ब्लैक वायर जा रही है और एक वायलेट जा रही है। आओ इन्हों चेक करने हैं कि इतने पावर आ रही है या की मसला हो सकता है स्टार्टर प्रॉब्लम है या कोई और प्रॉब्लम है। उन्होंने लिफ्ट अप करके चेक करने स्टार्टर नू पावर वगैरह आ रही है कि स्टार्टर खराब। ओके सो ए लगे स्टार्टर है सामने ठीक है। ए स्टार्टर लगे है ना ए जिथे मैं पावर प्रोब टच कर रहा ना और इतने एक है वायलेट वायर आ रही है और इतने पावर होनी चाहिए है जबकि इतने ग्राउंड आ रही है ठीक है। और दूसरी वो ब्लैक दो वायर चेक करने उत्थे की आ रही है उत्थे पावर आ रही है कि नहीं। पावर आ रही है उत्थे ठीक है। तो अब वायलेट वायर के भी पावर आनी चाहिए उन्हें भी इन्हें है कि स्टार्ट होती है डायरैक्टली तू कि नहीं। डायरैक्ट पावर नाल स्टार्ट हो गई